वेलकम टू हैंड टू हार्ट। अभी बारिश की मौसम शुरू ही हो रही है और फिर आएगी सर्दी की मौसम। तो ये सीज़न में सर्दी खांसी और बुखार जैसी बीमारियां बहुत होती है। इन सब से बचने के लिए एक लाई हूँ काढ़ा, जिसमें चाहिए मुझे तुलसी के पत्ते, अजवाइन के पत्ते और ये है लेमन ग्रास, जिसे हम लिली चाय भी बोलते हैं। ये सब पौधे आप आसानी से घर में उगा सकते हो गमले में। जैसे ये तुलसी का पौधा है, ये अजवाइन का पौधा है, इसके पत्ते ऐसे होते हैं, इसके पकौड़े भी बहुत टेस्टी बनते हैं। और ये है लिली चाय हम बोलते हैं, आप ये थाई करी में भी बहुत यूज़ होता है, जिसे लेमन ग्रास बोलते हैं। इन सब से थोड़े थोड़े पत्ते लीजिए, करीब 6-7, और कुछ ड्राई हर्ब्स जैसे सेंधा नमक, संचर पाउडर, सौंठ पाउडर, लौंग और तज का पाउडर थोड़ा थोड़ा, अजवाइन है और मरी पाउडर है। इन सब में से थोड़ा थोड़ा लीजिए। सबको एक बर्तन में पानी डाल के उबालिए जब तक कि इसका कलर चेंज न हो जाए, करीब 5 से 10 मिनट। देखिए ये उबलने लगा है। अब गैस बंद कर दीजिए और इसको स्ट्रेनर की मदद से स्ट्रेन कर लीजिए। एक टाइम में ये आधा कप बहुत है। इसमें हम फ्रेश लाइम जूस ऐड करेंगे, इससे टेस्ट अच्छा लगेगा। इसको गरम गरम पिए। देखिए आपकी खांसी सर्दी कैसे छू हो जाती है। बहुत ही इफ़ेक्टिव है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको दवाई की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। अगर खांसी ज़्यादा है तो आप इसमें हल्दी ऐड करें थोड़ी सी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।